बच्चों के आने से पहले इन डिब्बों में अलग अलग सामान रख देता हूँ। हाँ, इसमें 50 रुपए रख देता हूँ। तो इस लाल वाले डिब्बे में ढेर सारी टॉफियाँ रख देता हूँ। तो अब मैं इस हरे वाले डिब्बे में क्या रखता हूँ? हाँ आइडिया, इसमें खाली पन्नी रख देता हूँ। तो इस वाले डिब्बे में 50 लाख वाली चेन रख देता हूँ। वैसे भी कोई ढूंढ नहीं पाएगा। अरे यार, ये राहुल क्यों बकबका रहा है? चलो देखती हूँ। ओह माय गॉड, इसने तो एक नया गेम बनाया है। चलो जल्दी से इसको खेलती हूँ, शायद इसके अंदर कोई कीमती सामान मिल जाए। अरे राहुल, मुझे ये वाला गेम खेलना है। हाँ ठीक है, लेकिन इसके लिए लाइक सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी ये गेम खेल पाओगी। लाइक सब्सक्राइब तो ये लोग कर देंगे, लेकिन ये डिब्बा खाली तो नहीं है। अरे नहीं नहीं, खाली एक भी डिब्बा नहीं है। अगर खाली निकला तो तुम सारे डिब्बे ले जाना। चलो अब मैं इस डिब्बे को खोलती हूँ। अरे यार, ये तो खाली पन्नी है। अब मैं सारे डिब्बे ले जा रही हूँ।